बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज दमे का नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज कुछ दोस्तों ने दमे के बारे में सवालात किए थे व्हाट्सएप पर। तो एक बुज़ुर्ग थे, उन्होंने तो बहुत इसरार किया। फिर मैंने सोचा कि दमे के बारे में भी वीडियो बनाऊं। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आपका कोई जानने वाला, चाहे कोई कम उम्र है या ज़्यादा, उसको सांस की प्रॉब्लम है या खांसी है, बलगमी है या फिर खुश्क खांसी है, या फिर उसको दमा है, सांस की प्रॉब्लम है, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए उसको सांस बहुत चढ़ता है, यहाँ तक कि वो बातें करते करते उसका सांस फूलना शुरू हो जाता है। तो आज मैं ऐसा नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ जिसके इस्तेमाल से दमा जितना भी पुराना है वो दम दबा कर भाग जाएगा, यानी ख़त्म हो जाएगा। सांस फूलता है वो भी ठीक हो जाएगा। बलगमी खांसी है, उसका मुजर्रब तरीन ये नुस्खा, हमारे दवाखाना की शान नुस्खा, जो चाहे कितने भी सालों से मरीज़ है, जो इस्तेमाल करेगा खुद ही तारीफ़ करेगा। मर्दों और औरतों के लिए यकसां मुफीद का हामल, इससे अच्छा नुस्खा मेरे सामने नहीं आया, क्योंकि ये सन्यासी बाबा हाकिम अली इलाहाबाद वालों, उनका बताया हुआ 1998 से ये हमारे दवाखाना पर हर साल हम इसको इस्तेमाल करते हैं, तैयार करते हैं और मरीज़ों को देते हैं। थोड़ा सा मुश्किल है, मेहनत करने से ख़र्चा बहुत ही कम है, कोई इतना ज़्यादा नहीं, बस थोड़े से पैसे लगते हैं और ये नुस्खा तैयार हो जाता है। लाखों रुपए का ये नुस्खा अगर कहा जाए तो इसके लाखों रुपए भी कीमत अगर रखी जाए तो कम नहीं होगी, लेकिन ये चंद रुपयों से ये नुस्खा तैयार हो जाता है। हज़ारों नहीं लगते, सिर्फ चंद 100 रुपये, 400-500 रुपये में ये नुस्खा तैयार हो जाता है। अगर आप मेहनत खुद कर लें, सिर्फ इसके ऊपर मेहनत है। अगर आपको दमा है, चाहे जितना भी पुराना है, खांसी है, सांस की प्रॉब्लम है, या फिर फेफड़ों के अंदर कोई भी मसाला है, तो देर मत कीजिएगा, इस नुस्खे को तैयार करें और इस्तेमाल करें। पहली खुराक आपको गारंटी से असर दिखाएगी। आपने करना क्या है, इससे पहले कि मैं आपको नुस्खा बताऊं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। अब चलते हैं दमे का नुस्खा कैसे तैयार करना है। बेज़रर सा नुस्खा है, इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसके खाने से किसी को भी कोई नुकसान हो जाए, लेकिन ये मेहनत तलब नुस्खा है। अगर आप चाहते हैं तो फिर इस नुस्खे को तैयार करें और इस्तेमाल करें, और बस अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। तो मेरे भाइयों, आपने कहना क्या है, आप किसी बाग में चले जाएं, किसी आम दरख्तों के ऊपर आपको बड़ मक्खी की जो खक्खर होती है, बड़ मक्खी का जो छत्ता होता है, ये नोट कर लीजिएगा। ये एक ले लें,
अगर आपको ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है, कई बड़ी भी होती है, आधा आधा किलो तक हो जाती है, इससे भी बड़ी हो जाती है, आपको थोड़ी चाहिए एक मरीज़ के लिए तो छोटी सी भी काफ़ी है, वो आपने ले लेनी है। उसको आपने साफ़ करना है। साफ़ करने के बाद उसके ऊपर जो उसके सुराख होते हैं, जहाँ पर बड़ मक्खी अंडे देती है, जहाँ से बच्चे पलते हैं, वहाँ पर आपने लौंग लेने हैं। लौंग भी आपने 1 पाव ले लें या आध पाव ले लें, कोशिश करें 1 पाव लें। जो मोटे मोटे हों, बड़े बड़े, जिनकी टोपी भी मोटी हो, ऐसे लगें कि काफ़ी ये अच्छे वाले, अच्छी क्वालिटी के हों। मरे हुए टेढ़े मेढ़े जो उनको अलहदा कर देना है। आपने टोपी वाले जो बड़े लौंग हों वो आपने छांटी करके बड़ मक्खी के छत्ते के जो सुराख हैं इनके ऊपर ऐसे जैसे कील ठूंकते हैं ऐसे हाथ के साथ लगा देते हैं। जितने भी सुराख हैं खक्खर के या छत्ते के आपने भर देने हैं। हर सुराख के ऊपर 1 लौंग लगाना है। 100 लग जाए, 50 लग जाए, 60 लग जाए, जितने भी लग जाए। इसके बाद आपने एक मट्टी का बर्तन लेना है, कुज्जा लेना है, जिसको कुज्जा कहते हैं, जिसके अंदर ये वाली खक्खर जो है, ये वाला छत्ता जो बड़ मक्खी का, ये अंदर समा जाए। जितनी बड़ी खक्खर होगी उतना बड़ा बर्तन आपको लेना पड़ेगा। तो आप जितनी तैयार करना चाह रहे हैं उतना मट्टी का बर्तन ले लें, उसके अंदर इसको रख कर उसके ऊपर उसका सरपोश लगाकर मट्टी के साथ उसको बंद कर दें। उसके बाद इसको गोल हिकमत करना है मट्टी के साथ। उसका तरीका भी आपको अपने करीबी किसी भी मुस्तनिद हकीम साहब से रब्ता करके आप पूछ सकते हैं। कोई इतना मुश्किल नहीं है। अगर आप पूछना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप पर रब्ता करें, हम आपको मुकम्मल मालूमात दे देंगे। बहुत ही आसान सा है। उसके बाद जब गुल हिकमत करके रख लें तो उसके बाद आपने 10 किलो ओपले लेने हैं। उनको आपने जोड़कर अगर गड्ढा खोद लें छोटा सा तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। उसके अंदर 3-4 उपले रख कर उसके ऊपर ये वाला गोल हिकमत वाला बर्तन रख के चारों तरफ से उपले रख कर इसको आग लगा देनी है। लेकिन आग भी लगाने का तरीका ये होता है कि आपने आग ऐसे लगानी है कि एकदम सी सारी को आग लग जाए। इसके ऊपर कोई आप तेल भी डाल सकते हैं, काला तेल जो वर्कशॉपों पे मिलता है वो ऊपर फेंक कर आप आग लगा देंगे तो फौरी सारे को आग लग जाएगी। जब ये आग ठंडी हो जाए तो इसमें से बर्तन को निकाल कर खोलना है। जितनी भी जो भी चीज़ निकले, पाउडर निकले, जो भी निकले, वो आपने निकाल कर खरल में डालना है। खरल में डालकर इसको अच्छी तरह पीसना है, पाउडर कर देना है। अब ये आपकी दवा तैयार हो गई है। अब इसको आपने खाना कैसे है? आपने पंसारी की दुकान से मनक्का ले लेना है, मुवीज़ मनक्का, जो बड़े अंगूरों का मनक्का होता है, वो लेकर उसके अंदर से बीज को निकालना है। बीज निकालकर उसके अंदर आपने दवा भरनी है। जितनी उसके अंदर दवा आ जाए उसको बंद करना है कैप्सूल की तरह। तो आपने इसको खाकर इसके ऊपर आपने कहवा पीना है। किस चीज़ का? बर्ग बांसा का। 1 छटांग बर्ग अड़ूसा या बर्ग बांसा एक ही चीज़ है। 1 छटांग आपने 1 गिलास पानी में डालकर
अगर रात को रख दें तो ज़्यादा बेहतर है, नहीं तो इसको आपने 15-20 मिनट या आधा घंटा रख के फिर इसके बाद आपने इसको उबाला देना है यहाँ तक कि आधा रह जाए। फिर इसको भून कर इसके अंदर शहद के 2 चम्मच डालकर ऊपर से ये पी लें। जैसे जैसे आपके हलक के अंदर से ये कहवा नीचे चलता जाएगा, नीचे को आता जाएगा, आपकी सांस की नालियां जो हैं वो खुल जाएंगी। आपको इतना मज़ा आएगा सांस लेते हुए कि आप सिर्फ दुआएं ही देंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी ये वीडियो, ये नुस्खा आपको अपने दवाखाना का मुजर्रब तरीन नुस्खा आपको बताने से अगर आपको अच्छा लगा है तो अपनी दुआ में हकीम सुंदरवी को ज़रूर याद रखिएगा। तो मेरे भाइयों, इस नुस्खे के साथ कुछ परहेज़ भी हैं, वो भी करना ज़रूरी है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जो दोस्त इस नुस्खे को तैयार करने के बाद हमसे रब्ता ज़रूर करें, क्योंकि इसके खाने की कुछ एहतियात भी ज़रूरी है। आपने इस नुस्खे को चंद हफ्ते इस्तेमाल करना है, सालों का दमा ख़त्म हो जाएगा। तो इंशाअल्लाह आपने इस नुस्खे को तैयार करना है। अगर कोई दोस्त इस नुस्खे को तैयार शुदा चाहता है तो फिर अभी से रब्ता कीजिएगा। हमारा दवाखाना जो है क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर, तैयबा दवाखाना, हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। हमारा मोबाइल नंबर है 030241969092। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।